Hope you had a lovely tea time. On the other side of break, we begin the presentation with a presentation by Dr. Vinay Kumar Mishraji. Ladies and gentlemen, please put your hands together for the artist to come up onto the stage. He's going to present compositions of Purab Ang and Banaras Ang. Born in family of music lovers, Dr. Vinay Mishra has learnt under his grandfather, Shri Rajaram Mishraji, Ustad Mehtab Khanji, and later under Pandit Appa Saheb Jalgaonkarji. After completing his graduation and MA degree in music from Banaras Hindu University and Delhi University respectively, he completed his PhD from Delhi University. He has performed in India and abroad at various prestigious festivals and platforms. He has toured extensively across the globe. Shri Vinay Mishra has accompanied many eminent artists, including seniors and youngsters. Ladies and gentlemen, a big round of applause to Dr. Vinay Kumar Mishraji to present compositions of Purab Ang and Banaras Ang. Accompanying on tabla, we have Shri Keshav Joshi ji. Nama Atmiyaradantha Keshav Joshi avaru, Pandit Rao Saab Mohare, Matu ಪಂಡಿತ್ ಈಶ್ವರಲಾಲ್ ಮಿಶ್ರಾ ಅವರ ಬಳಿಯಲ್ಲಿ ತಮ್ಮ ತಬಲಾಭ್ಯಾಸವನ್ನು ಮಾಡಿದಂತಹವರು. ಬಹಳ ಎಳವೆಯಲ್ಲಿಯೇ ತಬಲಾಭ್ಯಾಸವನ್ನು ಮಾಡಿ ಮುಂದೆ ನಮ್ಮ ನಾಡಿನ ಅತ್ಯಂತ ಸುವಿಖ್ಯಾತ ಗಾಯಕ ಗಾಯಕಿಯರಿಗೆ ಸಾಥ್ ಸಂಗತ್ ನೀಡ್ತಾ ಅತ್ಯಂತ ಶಕ್ತ ತಬಲಾವಾದಕ ಮತ್ತು ಅತ್ಯಂತ ಸೂಕ್ಷ್ಮ ಸಂವೇದಿ ತಬಲಾವಾದಕ ಅನ್ನುವಂತಹ ಹೆಸರನ್ನು ಪಡೆದಿರುವಂಥವರು ನಮ್ಮ ಆತ್ಮೀಯರಾದಂತಹ ಕೇಶವ ಜೋಶಿಯವರು ಇವತ್ತು ತಬಲಾ ಸಾಥ್ ಸಂಗತ್ನಲ್ಲಿ. ಪೂರಬ್ ಅಂಗ್ ಬನಾರಸ್ ಅಂಗ್ನಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷತಃ ಅದರ ಪ್ರಾಮುಖ್ಯತೆಯಲ್ಲಿ ಅಂದರೆ ಆ ಬನಾರಸ್ ಅಂಗ್ನ ಗಾಯಕಿ ಏನಿರುತ್ತೆ ಆ ಗಾಯಕಿನಲ್ಲಿ ಮುಖ್ಯವಾಗಿ ನಾವು ಕೇಳುವಂಥದ್ದು ಠುಮ್ರಿ, ಚೈತಿ, ಕಜರಿ ಮತ್ತು ದಾದ್ರಾ. ಇವು ಉಪಶಾಸ್ತ್ರೀಯ ಸಂಗೀತ ಪ್ರಕಾರಕ್ಕೆ ಬರುವಂಥವು ಮತ್ತು ಸಂಗೀತವನ್ನು ಅತ್ಯಂತ ಶಕ್ತ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಉಳಿಸಿಕೊಂಡಂತಹ ಪ್ರಕಾರಗಳಿವೆ. ಅದರಲ್ಲಿ ವಿಶೇಷತಃ ಠುಮ್ರಿ ಏನಿದೆ ಅದನ್ನು ನಮ್ಮ ದೇಶದ ಎಲ್ಲ ಸುವಿಖ್ಯಾತ ಪ್ರಖ್ಯಾತ ಗಾಯಕರು ಹಾಡಿ ಅದನ್ನು ಬೆಳೆಸ್ಕೊಂಡು ಬಂದಿದ್ದಾರೆ. ಮತ್ತು ಶುದ್ಧ ಶಾಸ್ತ್ರೀಯಕ್ಕಿಂತಲೂ ಇನ್ನೂ ಹೆಚ್ಚಿನ ಜ್ಞಾನ ಮತ್ತು ತಯಾರಿ ಅದಕ್ಕೆ ಬೇಕು ಅನ್ನುವಂಥ ಮಾತನ್ನು ಹೇಳ್ತಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಇವತ್ತು ನಮ್ಮ ವಿನಯ್ ಕುಮಾರ್ ಮಿಶ್ರಾ ಅವರ ಹಾರ್ಮೋನಿಯಂ ವಾದನದಲ್ಲಿ, ಸ್ವತಂತ್ರ ವಾದನದಲ್ಲಿ ಆ ಪ್ರಕಾರಗಳನ್ನು ಕೇಳುವಂತಹ ಸೌಭಾಗ್ಯ ನಮ್ಮದು. ಹಾಗಾಗಿ ಇದೀಗ ಡಾಕ್ಟರ್ ವಿನಯ್ ಕುಮಾರ್ ಮಿಶ್ರಾ ಅವರು. And to your kind notice, this is a slight change in the order of the presentation. That's it. You need not be disappointed. This presentation will be followed by vocalist perspective video presentation by Dr. Nagaraj Rao Hallar and Shri Vyasmurthy Katti ji. Thank you so much. Namaskar. Mere sabhi guru tulya varishth harmonium vadak sab jinke vadan se maine हमेशा कुछ न कुछ सीखता रहता हूँ, आज भी उनके सामने बजाने में थोड़ा डर भी लग रहा है और खुशी भी हो रही है कि वो सुनेंगे तो आशीर्वाद देंगे अपना. वर्ल्ड हारमोनियम समिट 2 का ये द्वितीय वर्ष है और इसको आयोजित करने के लिए समिट की जितनी भी समिति के सभी सदस्य और विशेषकर से डॉक्टर रविंद्र कातोटी जी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएँ इसके लिए. जब बात हो रही थी कि इस बार थोड़ा थीम बेस्ड सब लोग बजाएंगे अलग अलग, तो आप मुझे रिक्वेस्ट किया कातोटी जी ने कि आप बनारस का कुछ बजाइए. तो बनारस का एक शास्त्रीय पक्ष तो है ही, ख्याल, टप्पा, जो पंजाब में विकसित हुई लेकिन बनारस के शैली में भी बहुत गाई गई. और जिस कारण से बनारस का पूरे विश्व में ज़्यादा नाम हुआ वो उसका एक उपशास्त्रीय जो शैली थी जिसको पूरा बंग भी बोलते हैं, जिसमें बनारस और गया दोनों आता है, तो उस शैली का विकास काफ़ी बनारस और उसके रीजनल क्षेत्रों में, जैसे मिर्ज़ापुर में कुछ फोक फॉर्म कजरी वगैरह हुए, बनारस में ठुमरी, चैती, ये सब फॉर्म डेवलप हुए. तो वो शास्त्रीय ही है, शास्त्रीय का ही शास्त्रीयता लेकर, उनमें रागों में लेकर और जो आविर्भाव तिरोभाव जो हम लोग शास्त्र पक्ष में पढ़ते हैं उसका ज़्यादा प्रयोग आजकल यहीं देखने को मिलता है, ठुमरी में ही देखने को मिलता है. तो मैं खमात से शुरू करता हूँ, बहुत ही प्रसिद्ध ठुमरी है, अब ना बजाओ श्याम बसुरिया से. तो बनारस का विचार क्या है, एक दो लाइन में मैं बोलूँगा. अब सारे गुड़ी लोगों को तो पता है जो कनोशियर हैं, जो श्रोता हैं, उनके लिए
कि एक एक जो वाक्य है, जो कहन है, जो इसको बोल बनाना भी बोलते हैं, तो उसमें हमको कहना क्या है, बढ़ाना क्या है, अब ना बजाओ श्याम बसुरिया में हमको क्या बढ़ाना है, क्या कम रखना है, क्योंकि बांसुरी की भी लंबाई नहीं बढ़ने वाली और श्याम की भी लंबाई नहीं बढ़ने वाली, तो कितना बजाना है ये इसको बढ़ा सकते हैं, कम बजाओ, ज़्यादा बजाओ, धीरे बजाओ, ज़ोर से बजाओ। तो ये बहुत छोटे छोटे विचार हैं जो जब मैं पद्म विभूषण गिरिजा देवी जी वगैरह के साथ हम लोग बैठते थे, बात करती, बोले बेटा ये विचार करो कि शब्द है तो उसमें क्या बढ़ाना है। अब जमुनिया की डारी मैं तोड़ लाई राजा, तो जामुन की डार बहुत मुलायम होती है, नाजुक होती है, बच्चों को चढ़ने के लिए मना किया जाता है कि मत चढ़ो गिर जाओगे, पैर टूट जाएगा, हाथ टूट जाएगा, तो जमुनिया की डार को जामुन की तरह ही तोड़ो, कटहल की तरह मत तोड़ो। तो ये सब जो जो सूक्ष्म विचार हैं उसको लेके मैं थोड़ा सा आशीर्वाद दीजिए, आज्ञा चाहता हूँ। मेरा सौभाग्य है आज हम और केशव जी ही हैं स्टेज पर, ज़्यादातर बीच में वेंकटेश कुमार जी होते हैं, पंडित जी होते हैं, तो आज केशव जी को भी धन्यवाद कि उन्होंने तैयार हुए मेरे साथ बजाने। थोड़ा सा बढ़ा दीजिए पीए, बाहर मॉनिटर नहीं चाहिए मुझे। तनपुरा ठीक है, बाहर थोड़ा चाहिए ना। आविर्भाव तिरुभाव जो बोलते हैं, तो थोड़ा झिझोटी, थोड़े अलग अलग नाम जो इसके पास है। Mm-hmm.
कोमल दैवत है लेकिन छू नहीं सकता क्योंकि बनारस का बोल कहना। ये बचना इसको, वो दिनकर भैया कल कहेंगे उसको।
इसके बाद एक दादरा खमाच में ही। क्यों खमाच मैंने चुना? क्योंकि लय बदलने से उसका भाव बदल जाएगा भी। यही खमाच दादरा में कुछ और ही अपनी बात कहेगा, कुछ और अपनी भाव कहेगा। तो एक दादरा डगर बीच कैसे चलूं, बहुत फेमस है, महादेव प्रसाद मिश्रा जी पंडित जी गाते थे इसको, सब मिल गया, तो कोशिश करता हूँ। Thank you.
इसके बाद एक चैती प्रस्तुत करता हूँ। पहाड़ी बेस्ड होता है चैती ज़्यादातर बनारस के, कुछ और चैती होती है जो दूसरे राग में भी बहुत सारी चैतियाँ गाई जाती हैं, लेकिन मेन बेस जो पॉपुलर चैती है उसका पहाड़ी होता है। लेकिन पहाड़ी होते हुए भी वो कैसे पंजाब से अलग रहता है, कैसे और भी जो पहाड़ी के और शेड्स हैं उससे कैसे रखते हैं, ये एक चैती में सुनाता हूँ। मेरा थोड़ा कम कर दीजिए, बाहर ज़्यादा रन दीजिए, मुझे ज़्यादा सुनाई दे रहा है। तबला भी थोड़ा कम कर दीजिए। जिया से सैया रूठ जाए हो रामा, कोयल तोरी बोलिया।
और अंत में एक कजरी मिर्जापुर की, एक मिर्जापुर की बहुत पॉपुलर कजरी होती है, वो लगभग सब लोगों ने सुनी है। एक और भी होती है जो थोड़ी निर्गुण जैसा बोलते हैं उसमें, मतलब स्पिरिचुअल टच को लेके होती है। नॉर्मल जो कजरी होती है मिर्जापुर की वो दा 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 इस ऐसी है जो पॉपुलर मिर्जापुर की। लेकिन एक और होती है उसमें कि उसका फील कुछ ऐसे होता है दर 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 तोहे लेके सवरिया राम निकस ही जइबो ना तोहे लेके सवरिया। ये मैं आज बजा किनारे मड़ैया छवैबो नेक धर्म से निभा ही कर बोना तोहे लेके सवरिया निकल। बनारस में गंगा जरूर आता है। Thank you.
जो भी गलती हो माफ करिएगा, आशीर्वाद दीजिए अपना। इनकी साथ सुनकर हबीब जालिब करके एक थे शायर, उनका एक शेर याद आ गया कि एक मुझे आवारा कहना कोई बड़ा इल्ज़ाम नहीं, एक मुझे आवारा कहना कोई बड़ा इल्ज़ाम नहीं, वाले दिल वालों को और बहुत कुछ कहते हैं। क्या बात दुनिया वाले दिल वालों को और बहुत कुछ कहते हैं, दिल की बात लबों तक लाकर अब तक हम चुप रहते हैं, हमने सुना था इस बस्ती में दिल वाले भी रहते हैं। तो इन दिल वालों की और इनकी सास की तारीफ करते हुए ये शेर हमारे विनय जी को अर्पित। ಈ ಒಂದು ಅದ್ಭುತ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ ನೀಡಿದಂತಹ ಇಬ್ಬರು ಕಲಾವಿದರಿಗೆ ಅಭಿನಂದನೆಗಳು. ಡಾಕ್ಟರ್ ವಿದ್ಯಾಧರ್ ಓಕ್ ಅವರನ್ನ ವೇದಿಕೆ ಮೇಲೆ ಆಹ್ವಾನಿಸ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಟು ಗಿವ್ ದಮ್ ಆಫ್ ದ ಮೊಮೆಂಟೋಸ್.